देख चुटकी में इस बबल गम से बहुत बड़ा बलून फुलाऊंगा, फिर अपन दोनों खेलेंगे। चलो यार, बलून तो फूल गया पर ये इतना बड़ा हो गया है। चलो अब हम इससे खेलते हैं। चलो लाओ, मैं इसको पकड़ती हूँ। पर ये क्या, ये तो मुझसे फूट गया। अरे चुटकी, तुमने तो मेरा ये बलून फोड़ दिया। अब मैं यहाँ से जा रही हूँ। अरे तुम नाराज क्यों हो रहे हो? मैं इस बलून की जगह तुमको पैसे दे रही हूँ। अरे ये पैसे तो तुमको पहले ही मुझे दे देने थे। अरे यार, आज तो फिर से मेरी दुकान पर मिठाई आई है। चलो मैं खाकर देखता हूँ। अरे दादाजी, आप क्या खा रहे हो? मुझे जल्दी से लाकर एक आइसक्रीम दो। ठीक है, मैं लाकर देता हूँ। दादाजी, मुझे लगता है कि अपने वीडियो पे लाइक नहीं आ रहे। आज देखते हैं कि अपने वीडियो पे कितने लाइक आते हैं। आप लोग प्लीज जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो।